हेलो फ्रेंड्स, फैक्ट्स अराउंड यू में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं कि तुलसी का पौधा है। ये हर घर में पाया जाता है और सिर्फ तुलसी को ही माता का दर्जा भी दिया गया है। और वो भी क्यों? क्योंकि तुलसी एक अ, ऐसा पौधा है जो कि अपने बच्चों की तरह अपने लोगों का ध्यान रखता है। ठीक है, तो मैंने आज एक कुछ ऐसा टिप्स बताने वाली हूँ आपको तुलसी का। मैंने अभी कुछ तुलसी के पत्ते लिए हैं, उसको एक अच्छे पानी से धो लिया है। अभी मैं दूसरी बार एक अच्छे पानी से धोने जा रही हूँ। इसको हमें अच्छे से धो लेना है। उसके बाद है एक मिक्सी का जार लिया है, उसमें मैंने तुलसी के पत्ते डाले हैं धोए हुए, और पानी लिया है, थोड़ा सा ही पानी लिया। देखिए आप 2-3 चम्मच जितना पानी लिया है, और इसको हम एकदम अच्छे से पीस लेंगे। एकदम हमें बारीक पीसना है इसे। और मिक्सर में हम पीसते हैं इसलिए ताकि इसका सारा जो रस है वो अच्छे से आ जाए इसमें। हमें बस थोड़ा सा मिक्सी करना है, इसको एकदम बारीक पीस लेना है। एकदम बारीक पीसेंगे, और जिससे कि इसके सारे गुण एक रस हो जाएंगे। देखिए ये अच्छे से पिस चुका है अभी। देखिए एकदम पूरा रस इसमें निकल चुका है, इसका कलर कितना बदल गया है। अभी हम इसको एक छन्नी की मदद से छान लेंगे। एक कटोरी में हम निकाल लेंगे। देखिए इसका पूरा रस निकल रहा है, और अभी इसको हम छान लेते हैं। देखिए आराम से 2-2.5 चम्मच जितना रस हमें मिल गया है। अभी हम इसमें 1 चम्मच शहद डालेंगे। 2 चम्मच अगर रस है तुलसी का, तो हम 1 चम्मच शहद मिलाएंगे इसमें। और शहद मिला के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। पूरा एक रस हो जाना चाहिए, इसको पूरा अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि जो तुलसी के पत्तों का जो तेज वाला प्रभाव होता है उसको भी ये कम कर देता है। और शहद और तुलसी के जो तत्व होते हैं वो भी हमारे गले के लिए बहुत अच्छे होते हैं। एक्चुअली आज मेरा गला थोड़ा ठीक नहीं है, और मेरे बेटे का भी गला ठीक नहीं है, तो थोड़ा इसीलिए मैं ये होममेड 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 रेमेडी बताने जा रही हूँ, जिससे कि इस रेमेडी से कोई नुकसान भी नहीं होता है। ये आयुर्वेद में भी बहुत अच्छा माना जाता है। और तुलसी तो एक ऐसा पौधा है जो कि हर गुणों में हमें लाभ करता है, और बहुत सारे गुण पाए जाते हैं इसमें। ये तो बहुत सारी बीमारियों के लिए भी अच्छा होता है। और अगर हमें कुछ हो भी ना, अगर हमें कुछ है भी नहीं, वैसे भी हम तुलसी के पत्ते खा रहे हैं, तो ये हमारी सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये इम्यूनिटी बूस्टर भी होता है, हमारी इम्यूनिटी भी बढ़ती है इससे। और शहद भी बिल्कुल ऐसा ही है, शहद से भी हमारी इम्यूनिटी बढ़ती है। अभी देखिए मैंने एक जो हम दवाई होती है उसमें कंटेनर में लिया है, ताकि मेरे बेटे को लगे कि दवाई पी रहे हैं, बट नहीं, ये दवाई कड़वी नहीं है, ये मीठी है। ये मीठी भी है, देखिए वो मना कर रहा है, बट अभी 1 मिनट में हम उसे ये पिला देंगे। बहुत अच्छा इसका टेस्ट आएगा, और बुरा भी नहीं लगेगा। जैसे दवाइयाँ पीते हैं हम तो कितना कड़वा लगता है, बुरा लगता है, अजीब सा टेस्ट आता है। तो ये एक होम रेमेडी है। देखिए अभी मैं अपने बच्चे को पिला देती हूँ ये। वेरी गुड, पी लिया देखिए इसने। ये श्याम तुलसी है, जो थोड़ी सी श्याम है, थोड़ा कलर अलग है। और एक राम तुलसी भी होती है जो कि ग्रीन होती है, एकदम ग्रीन होती है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपके घर में कौन सी तुलसी है, राम तुलसी है, श्याम तुलसी।